हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब। आई होप आप खुश होंगे, फिट होंगे। दोस्तों, खांसी के साइरप के बारे में जानने से पहले आप ये समझिए कि आपको खांसी कौन सी है। जब तक आपको ये समझ नहीं आएगा आप सही साइरप का चुनाव नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी और एक बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी में हमारी बॉडी में कुछ, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कुछ एलर्जेंस प्रवेश कर जाते हैं, जिन्हें निकालने के लिए माइंड बॉडी को सिग्नल देता है और बॉडी हवा और साउंड का एक प्रेशर क्रिएट करती है, जिसके कारण हमें सूखी खांसी आती है। और जब भी आपको सूखी खांसी हो, आपको क्लोरफेनरामिन और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन वाले साइरप का उपयोग करना है, जिस साइरप के पीछे DX लिखा हुआ आता है। दोस्तों, क्लोरफेनरामिन एलर्जेंस को डीएक्टिवेट करता है और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन जो माइंड से बॉडी को सिग्नल मिलते हैं उन्हें डीएक्टिवेट करता है। इस तरह हमारी सूखी खांसी बंद होगी और हमें आराम मिलेगा। दूसरा, बलगम वाली खांसी। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है उसको ठीक करना। उसका कारण ये है कि बलगम वाली खांसी में मोस्ट प्रोबेबली वायरस और बैक्टीरिया का रोल होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, जब हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई इन्फेक्शन होता है, शरीर उस बैक्टीरिया, उस वायरस को ट्रैप करने के लिए बलगम बनाता है, म्यूकस बनाता है, फ्लेजम भी बोलते हैं जिसे। और जब आपको बलगम वाली खांसी हो, ऐसे में आपको अम्ब्रोक्सोल, लिवोसाल्बुटामोल, टर्बुटालिन, गुआफिनासिन, ब्रोमेहेक्सिन, इन दवाओं का जो कॉम्बिनेशन आता है उन्हें यूज़ करना है। ये दवा आपके फ्लेजम को, आपके म्यूकस को पतला करती है, उसकी चिकनाई को कम करती है और बॉडी से बाहर निकालने में मदद करती है। तो दोस्तों, आई होप आपको समझ आ गया होगा कि किस खांसी में कौन सा साइरप लेना है। हाँ, अगर परेशानी ज़्यादा है आप डॉक्टर को बताएंगे, डॉक्टर डिटेक्ट करेगा कि कितना बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसके अकॉर्डिंग आपको एंटीबायोटिक देगा ताकि वो इन्फेक्शन ख़त्म हो। देन फ्लेजम को, बलगम को क्लियर करने के लिए आपको एक कफ साइरप दिया जाएगा। आई होप आपको जानकारी समझ आ गई होगी। ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।